अच्छा, अचानक से ये तुम्हें खांसी कहाँ से हो गई? आ रही हूँ। अरे ननैको, तुम आओ आओ। आज मेरे कॉलेज में मेला लगा है। मैं सोच रही थी अगर शिनचैन भी साथ चलना चाहे तो। ओह सचमुच ननैको, लेकिन पता नहीं कैसे शिनचैन को अचानक खांसी हो गई है। मैं तो अचानक ठीक भी हो गया।